जी, आपके चाहने वाले आपको फ़ोन किए हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। हेलो अनिल जी, किसी को आपसे पर्सनल बात करना है, अर्जेंट बात करना है, सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। अनिल जी, बात को समझिए और फ़ोन उठा लीजिए। किसी को आपसे अर्जेंट बात करना है, कुछ शेयर करना है, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो अनिल जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल, पिकअप द